नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल सुरेश PB08 में आपका स्वागत है। आज हम आपको स्प्रिंग मशीन के बारे में बताएंगे। तो आपने शायद स्प्रिंग मशीन देखी नहीं होगी कभी। चलो, तो हम आज अपने चैनल में स्प्रिंग मशीन आपको दिखाएंगे कैसे वो स्प्रिंग बनती है। तो उसके बारे में थोड़ा सा आपको जानकारी देंगे। तो काफ़ी स्प्रिंग मशीन काफ़ी तरह की होती हैं, छोटी होती हैं, बड़ी होती हैं, काफ़ी मशीनें होती हैं, जैसे ट्रेन की स्प्रिंग वगैरह बनती है। तो और छोटी स्प्रिंग भी बनती है, जैसे अपना लेदर वगैरह में लगती हैं, वो स्प्रिंग हो गया। अपना पेन वगैरह में लगती है ना स्प्रिंग, वो सब भी बन जाती हैं। लॉक वगैरह भी बनते हैं, काफ़ी कुछ बनते हैं। तो आपको हम अपने वीडियो में आज इसी स्प्रिंग मशीन के बारे में जानकारी देंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और लाइक कीजिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा। तो आयो आओ अब हम वीडियो देखते हैं। तो ये जो है कि आपके सामने देख रहे हैं, जो ये है हमारे हमारा डिपार्ट है। इसमें जहाँ हम काम करते हैं, स्प्रिंग मशीन आपके सामने देख सकते हैं, लाइन से लगी हुई हैं। तो आप देख सकते हैं इसमें, और लास्ट में बड़ी मशीन है काफ़ी। तो बाकी छोटी मशीनें भी हैं, काफ़ी लाइन से सीरियल वाइज सब लगाई गई हैं। तो आप देखते हैं, आपको मतलब नज़दीक से दिखाते हैं। तो आप देखिए स्प्रिंग कैसे बन रही है। आपके सामने है एक टूल करके जो है बारी बारी से अपनी कटिंग कर रहा है और बना रहा है, आप देख सकते हैं। अब ये है जो है स्प्रिंग मशीन है। ये स्प्रिंग मशीन मतलब कि जो है स्प्रिंग बनेगी इसमें। तो देखो आपके सामने काउंट कैसे हो रहा है। तो जो है कि मतलब कि आप देखिए वीडियो, आपको पता लग जाएगा। ठीक है जी, क्योंकि फ़ोन अलाउड नहीं है यहाँ पर, फिर भी आपके लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। मतलब कि ज़्यादा मैं यहाँ आवाज़ नहीं कर सकता, तो मतलब कि इसी करके मैं साइलेंट मोड में मतलब जो है वीडियो बना रहा हूँ। तो आप देखते रहिएगा वीडियो को, लास्ट तक दिखेगा, तभी आपको समझ लगेगी इसके बारे में। आप देखते रहिए।
आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। आप जैसे कि आपको पता है कि हमने आज स्प्रिंग मशीन दिखाई है आपको, और उसके बारे में मतलब बताया है कि स्प्रिंग कैसे बनती है। सो आपको हमारा एक और चैनल है देसी एक्टर PB08, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उसे भी जाकर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। सो फाइनली थैंक यू, धन्यवाद।